तो गाइस हेलो वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस मैं आज स्कूल से आने के बाद मेरे को एक पार्सल मिला। मैंने सोचा क्या होगा, किसी और का होगा, मम्मी का होगा, दीदी का होगा। तो मैंने देखा, खोल के देखा तो इसके अंदर न्यू स्टड्स पड़े थे। तो मैंने इसको खोला और ये देखा कि लिविया कंपनी के स्टड्स थे। तो मैंने इसको अनबॉक्स करके सोचा कि एक वीडियो बना देते हैं। तो वीडियो जब मैंने खोला तो इसमें लिविया ब्लैक स्टड्स, सबसे खतरनाक सबसे बढ़िया कंपनी आज तक की फुटबॉल की स्टोर्स। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे निविया लिखा है और इसकी स्पाइक्स देखिए, खुश तो के स्पाइक्स। अब इसे फुटबॉल खेलने में जो मजा आएगा ना, अब आप रोज संडे को देखना मेरा कमाल। अब आपको हर रोज दिखेगा मेरा कमाल। ये है हमारा न्यू स्टड्स। अब असली शॉट्स आया करेंगे। बाय। Thank you everyone for support. So thank you for everything support. ये मेरे को गिफ्ट मिल रखा है आपकी तरफ से। थैंक यू फॉर वॉचिंग। लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट आवर चैनल। बाय।